मोटे देखो कितनी जल्दी मच रही है। ये पंडित जी बैठे हैं। अब चलो ट्रेन भी आ गया है। तुरंत कितनी भीड़ है। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। अभी सुबह के बज रहे हैं 10 और डेली ब्लॉग अपलोड नहीं हो पाता क्योंकि बन ही नहीं पा रहा। तो अपलोड कहाँ से होगा, तबीयत ख़राब थी। और आज कम से कम 7-8 दिन बाद अपने काम पे निकला हूँ और मैं ये मेन रोड पे आ चुका हूँ। अब यहाँ से मुझे ऑटो पकड़ना है। ऑटो पकड़ के मुझे पहुँचना है सीधे रेलवे स्टेशन। और 6-7 दिन बाद निकल रहा हूँ आज। अच्छा, ऑटो में से उतरने के बाद मैं आ गया सीधा रेलवे स्टेशन। और रेलवे स्टेशन रोज़ की तरह दूसरे प्लेटफॉर्म पर ही बैठा हूँ, देख लीजिए आप। और अभी तो ट्रेन में कम से कम 15-20 मिनट बाकी हैं और ट्रेन आ जाएगी जब मैं दूसरे शहर पहुँचूँगा। चलो, अभी तो फाटक भी नहीं लगा है। फाटक लगने में अभी टाइम है, 15 मिनट ट्रेन में है तो 5 मिनट बाद ही लगेगा। लग चुका फाटक, अब आने में ही है ट्रेन आ चुकी है। अब मुझे उस तरफ जाना पड़ेगा। अब चलो जल्दी से सीट देखता हूँ, बैठता हूँ। टाइम डिपार्चर हो चुकी है और से चल दी है और आधे घंटे का रन है। कोई दिक्कत नहीं है, खड़े होकर जाऊँगा। और विकलांग डिब्बे में सबसे पीछे बैठा हूँ तो इसलिए खड़े खड़े आधे घंटे में पहुँच जाऊँ, कोई दिक्कत नहीं है। उसमें बैठे सीट 2 ही सीट होती हैं तो उसमें सीट भी नहीं है। तो अब खड़े होकर ही आधे घंटे का सफ़र करते हैं। समझ रहे हो? अपना स्टेशन आ चुका, वो उतरने का टाइम है और जयपुर स्टेशन आ चुका। अब उतरते हैं जल्दी से। अरे कहना क्या चाहते हो? अब उतर चुका हूँ मैं ट्रेन से और जल्दी जल्दी मार्केट का काम कर लेता हूँ, फिर शाम को ट्रेन भी पकड़नी है। अब जल्दी जल्दी चलता हूँ। काम ख़त्म हो गया, अब जा रहा हूँ मैं मेन रोड पे। और ये देखिए इस रास्ते से अब चलो मेन रोड चलता हूँ। कुछ खाने के लिए लूँगा जब रेलवे स्टेशन पहुँचूँगा। ये चुप है। आ चुका हूँ मैं रेलवे स्टेशन पे और 1 घंटे पहले ही आ गया। अभी 1 घंटे का टाइम है रेलवे स्टेशन पे। और आज से मैंने तौलिया सिर पर डालना चालू कर दिया क्योंकि धूप बहुत होती है और अब भी धूप बहुत तेज़ है। तो इस चक्कर में अब पहले जाऊँगा नल पे और पहले मुँह धोऊँगा। मुंह पे जलन सी हो रही है बहुत ही ज़्यादा। और स्टेशन अभी पूरी तरीके से खाली है, आप लोग देख लीजिएगा पूरी तरीके से। यानी कि 1 घंटे पहले आने का नतीजा। 1 घंटे में ट्रेन आएगी जब मैं हाथरस पहुंचूंगा। हाथरस का आधा पौना घंटा लगता है, कोई ज़्यादा नहीं लगता। अभी तो कोई भी नहीं आया, यानी कि 2-4 लोग और आएंगे अभी। यहाँ जो जॉब वगैरह करते हैं, डेली अप डाउन करते हैं, तो वो भी आएंगे। अब जब तक मैं वेट करूँगा उन लोगों का भी, यानी कि 1 घंटे का टाइम है ट्रेन में, तो आधे घंटे में वो लोग आ जाएंगे। जब तक मैं बैठता हूँ, जब तक वीडियो की क्लिपों को एडिट कर लूँगा बैठे बैठे। पहले मैं मुँह धोऊँगा, उसके बाद वीडियो की क्लिप एडिट करूँगा। चलो अब चलता हूँ नल पे। A few minutes later. अब मुँह हाथ धो के बिल्कुल फ्री हो चुका हूँ और अब मैं वेट कर रहा हूँ ट्रेन का। और ट्रेन स्टेशन दिख रहा होगा आप लोगों को, एग्जिट गेट वहाँ पे। और मैं यहाँ पे खड़ा हूँ और इतनी दूर से मैं पैदल भी चल के आ गया। अब ट्रेन का वेट करता हूँ। अभी 1 घंटे का टाइम है, 1 घंटे में ट्रेन आ जाएगी, फिर हाथरस पहुँचते हैं। और अभी कुछ बंदे आ रहे होंगे, उन्हीं के साथ सीधे हाथरस। हाँ, हमने बैठे हैं शैलेश भैया कमेटी के अध्यक्ष, ये पंडित जी बैठे हैं। अब चलो ट्रेन भी आ गया है। देखो क्या चलमबाज देखो, और इनके होते हुए भी ये बड़ी अच्छी बात कही आप। ट्रेन आने में ही है। और देखो ये सब कमेटी के लोग जा रहे हैं। और पता है कमेटी तांसों की कमेटी है रेलवे स्टेशन पर। अब चलो ट्रेन आने में 5-10 मिनट में। चलो चलते हैं। राम जी छड़े लो, मोटे देखो कितनी जल्दी मच रही है। हमारी ट्रेन चलती है और देखिए भीड़, तुरंत कितनी भीड़ है। चलो अब चलते हैं, मिलते हैं हाथरस पहुँच गए। देखिए यहाँ अभी तक ताश बंद नहीं है। देखो जी सब लोग खेल रहे। और तुम कछू ना कह रहे, तुम्हारे सामने ताश खेल रहे हैं। बैठ चुका हूँ ई रिक्शे में और आज ट्रेन में हालत ख़राब हो गई। कमेटी के लोग लगेज में बिठाल के लिया है और अभी ई रिक्शा चला नहीं है, खाली है। जो बैठा इसका ड्राइवर चला ही ना रहा है। और चलो घर पहुँचता हूँ, घड़े घड़े थक गया हूँ। 3 घंटे का सफ़र था, कोई ज़्यादा तो था नहीं। चलो घर जाकर मिलता हूँ।
हूँ घर पे और आज तो बहुत ही ज़्यादा थक गया था क्योंकि लगेज में आना पड़ा। अब चलो इस ब्लॉग को करता हूँ यहीं एंड। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। और वो जो लाल वाला बटन है उस पे भूकंप लेके आओ या फिर भूचाल, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।